इसका बाप बहुत हरामी है। अरे मेरे सौतेले बेटे चुपचाप नीचे जा और मेरे लिए एक हीरा लेके आ, नहीं तो तुम्हें खाना नहीं मिलेगा। अरे मेरे सौतेले बाप तो मुझे खाना नहीं देगा, अब तो मुझे डायमंड लेकर जाना ही पड़ेगा। लेकिन यह क्या, मुझे तो हीरा की जगह चांदी मिल गया। चलो मैं इसे ही पापा के पास लेकर चलता हूँ। पापा ये लो चांदी। भाग कमीने, मुझे ये चांदी नहीं चाहिए, मुझे तो एक क्रिस्टल हीरा चाहिए जो करोड़ों में बिकता है। अरे ये मेरा लालची बाप तो मुझे जोर जोर से पीट रहा है, मुझे जल्दी एक क्रिस्टल लेकर जाना पड़ेगा। लेकिन ये क्या, मेरा कुल्हाड़ी तो नीचे गिर गया, अब मैं क्या करूँ। अरे बेटा पिंटू तुम रो क्यों रहे हो, ये लो तुम्हारा कुल्हाड़ी। अब मैं यहाँ खुदाई करके क्रिस्टल हीरा निकाल लेता हूँ। अरे वाह इतना बड़ा क्रिस्टल हीरा, बेटा जल्दी से मुझे यह दे दे। ठीक है ये लो। अब मैं जल्दी जल्दी यहाँ फिर से खुदाई करता हूँ। लेकिन यह क्या, मेरा हेल्थ तो पूरा खत्म होने वाला है। दोस्तों अब आप लोग ही मुझे बचा सकते हो, मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप इंडियन आर्मी से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में आई लव इंडिया लिखें।